दोस्तों मेरे पास आज आई हुई है टीवीएस रेडॉन BS6। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले मैं आपको ये दिखा दूँ, इसके मीटर की जो रीडिंग है 17,140 और बाइक के अंदर से कुछ साउंड आ रही है। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको साउंड सुना देता हूँ। ओके, तो यहाँ पर साउंड सुनिएगा। कम एक्सीलेटर में यहाँ पर जो है कुछ साउंड आ रही है, देखिए। तो आपने इसकी साउंड सुनी, इसके अंदर से जो है पिस्टन की साउंड आने लग गई है और बाइक के अंदर कोई वाइट स्मोक वगैरह नहीं है। मैं आपको स्टार्ट करके दिखा देता हूँ दोबारा। तो इसके अंदर कोई वाइट स्मोक से लेकर कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पर आजकल जो BS6 टेक्नोलॉजी आ रही है, उनके अंदर सबसे ज़्यादा जो है एक पिस्टन की साउंड बहुत ज़्यादा आ रही है। और जो टीवीएस की रेडॉन बाइक है, इसके अंदर भी जो है पिस्टन की बहुत ज़्यादा साउंड आ रही है। तो जैसे कि मैंने आपको सुना दिया। तो यहाँ पर दोस्तों चलिए हम जल्दी से पहले इसको ओपन कर लेते हैं। दोस्तों जब भी आप किसी BS6 बाइक को ओपन करें तो आपने यहाँ पर जो है स्टेप बाय स्टेप ही इसको ओपन करना है। इसके अंदर जो फ्यूल इंजेक्टर लगा है, पाइपलाइन लगी है और यहाँ पर जो इसके कपलर वगैरह होते हैं फ्यूल पंप का, तो वहाँ पर आपने उनको बहुत ही सावधानी पूर्वक से जो है इनको ओपन करना है, ताकि अगर यहाँ पर थोड़ी सी भी कुछ मिस्टेक हुई तो यहाँ पर कपलर वगैरह भी टूट सकता है। इंजेक्टर का जो यहाँ पर ये ऊपर का नोजल होता है, ये भी टूट सकता है। कुछ भी छोटी सी लापरवाही के चलते यहाँ पर जो है कुछ नुकसान हो सकता है। तो आप यहाँ से जो है ध्यानपूर्वक से इसकी फ्यूल टैंक को उतारें। तो यहाँ पर दोस्तों आज मैं आपको इसमें ये बताऊंगा कि इसके अंदर हम किस तरीके से रिंग पिस्टन इंस्टॉल करते हैं, बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप। दोस्तों कस्टमर का कहना है कि यहाँ पर देखिए, ये वैसे तो अब वाइट स्मोक नहीं दे रही, लेकिन उसका कहना है कि जब मैं इसको सुबह के वक्त स्टार्ट करता हूँ तो ये कुछ वाइट स्मोक देती है। हो सकता है इसके अंदर थोड़ी बहुत वाइट स्मोक की प्रॉब्लम हो, ये तो बाद में ही पता लगेगा। और कस्टमर का कहना था कि इसने जो है तकरीबन जैसे कि ये 500-700 किलोमीटर चली थी और सर्विस के बाद जब मैंने इसको चेकअप कराया था तो इसके इंजन में जो है काफ़ी कम इंजन ऑयल रह गया था, तो जिसके चलते यहाँ पर कुछ साउंड आने लग गई थी, बहुत ज़्यादा वो साउंड बढ़ चुकी थी। तो ये तो चलिए अब इसको ओपन करके देखना ही पड़ेगा इसके अंदर क्या क्या प्रॉब्लम है। तो यहाँ पर दोस्तों वीडियो में जो भी आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी वो बिल्कुल स्टिक मिलेगी, किस तरीके से हम इसके अंदर ये पिस्टन रिंग इंस्टॉल करते हैं और यहाँ पर क्या कुछ इसके अंदर बदलाव किए गए हैं। हो सकता है इसके अंदर पिस्टन चेंज किया गया हो, वाल्व वगैरह चेंज किए गए हों। तो चलिए दोस्तों जल्दी से पहले मैं इसको ओपन कर लेता हूँ और उसके बाद आपको आगे का प्रोसेस दिखाता हूँ। तो इन सब की जानकारी आपको मैं इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप ही दूंगा। तो दोस्तों जिन भाइयों ने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना। चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ ऑल नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लेना। और साथ ही दोस्तों जिन भाइयों ने अभी तक हमारे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम को फॉलो नहीं किया है तो प्लीज़ कर लेना, उसका लिंक भी मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो गाइस हमें जो है यहाँ पर जितने भी इसके पार्ट्स थे हमने उनको ओपन कर लिया है। तो अब हम इसके हेड सिलेंडर को यहाँ पर बाहर निकालते हैं, तो देखते हैं इसमें कुछ बदलाव है या नहीं। जो भी होगा दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में लाइव दिखाऊंगा। तो यहाँ पर ये इसका हेड है, तो हेड के अंदर आप देख सकते हैं यहाँ पर लगभग सेम दिख रहा है। चलो मैं इसके वाल्व बाहर निकाल के आपको चेक कराऊंगा। तो ऊपर का हिस्सा इसका सेम है, यहाँ पर इसमें कोई बदलाव नहीं है, ठीक है। शायद इसका जो है पहले वाला और जो हमारी स्टार सिटी स्पोर्ट वगैरह उनका सेम है। तो चलिए इसको मैं साइड में रखता हूँ। शायद थोड़ा बहुत यहाँ पर फ़र्क होगा क्योंकि अभी हमने पूरी तरह से यहाँ पर इसका जो है चेकअप नहीं किया है, ठीक है। यहाँ पर जो मैनिफोल्ड लगा है तो इसको हम साइड में रख लेते हैं। यहाँ पर डबल पिन को आपने निकाल लेना है, इसके पैकिंग को निकाल लेना है, टाइमिंग चेन की गाइड को निकाल लेना है और यहाँ पर तो बाकी ब्लॉक किट वगैरह इसकी सब सेम है। सिर्फ यहाँ पर जो है ये तो सिर्फ एक्स्ट्रा इसमें जो EOT सेंसर लगा होता है, थर्मल सेंसर, वो दिया गया है। बाकी इसका यहाँ पर ये मुझे सेम लग रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो पिस्टन था इसने यहाँ पर कुछ सीज भी मारी हुई है। शायद थोड़ा बहुत इसमें ऑयल कम होगा, शायद थोड़ा बहुत वाइट स्मोक दिखाया होगा इसने। यहाँ पर देखिए आप देख सकते हैं, तो इसने यहाँ पर जो है सीज मारा हुआ है। तो चलिए मैं इसको साइड में रखता हूँ और यहाँ पर इसके बाद जो हमारा पिस्टन है इसको हम बाहर निकाल लेते हैं। पिस्टन के अंदर कुछ बदलाव है या नहीं ये मैं आपको इसमें दिखाऊंगा। यहाँ पर आपने नोज प्लस से इसके लॉक को
ईजिली निकाल देना है। यहाँ पर देखिए ये कितनी आसानी से निकल गया। तो यहाँ पर मैं इसके पिस्टन को बाहर निकाल लेता हूँ। बाहर निकालो भाई। तो यहाँ पर ये इसका पिस्टन है, आप देख सकते हैं। इसके ऊपर यहाँ पर ये एरो का निशान दिया गया है और के यहाँ पर जो कोड है भाई वो है 12J9 12J9, ठीक है, यहाँ पर देख सकते हैं। तो मैं यहाँ पर इसको पिस्टन को आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ से कुछ इसको पतला किया गया है, जैसे कि हमारी डिस्कवर बाइक है, डिस्कवर 125 या डिस्कवर 150, उसके अंदर कुछ इसी टाइप का पिस्टन है, लेकिन पिस्टन शायद सेम होगा या नहीं तो बाद का ये काम है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको एक बात और क्लियर कर दूँ, ये जो इसके अंदर पिस्टन आ रहे हैं, यहाँ पर जितनी भी टीवीएस की बाइक हैं इनके अंदर ये इसी टाइप का पिस्टन दिया गया है। और मैं एजेंसी में जाता रहता हूँ तो वहाँ पर मैंने पूछा कि इसके अंदर जो है कुछ कंप्लेन वगैरह भी आ रही है नहीं इंजन के अंदर, तो उन्होंने बोला कि इसका जो पिस्टन है वो बहुत जल्द साउंड कर रहा है। तो यहाँ पर जो पिस्टन है इसको थोड़ा छोटा किया गया है, क्योंकि यहाँ पर जो इसकी पोर्ट होती है ये पोर्ट को यहाँ पर कम किया गया है, जैसे कि हमारी डिस्कवर बाइक होती है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जल्दी से साउंड करने लगता है। तो पिस्टन जो हमारा होता है वो यहीं से चलता है। अब यहीं पर इतनी जगह नहीं है तो ऐसे में ये जल्दी ये साउंड करने लगता है। तो ये इसका पिस्टन है, ठीक है। आप इसकी कंडीशन देख लो, यहाँ से ये सीज मारा हुआ है, देखिए यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर ये इसमें, तो चलो मैं क्रैंक को भी चेक कर लेता हूँ भाई। क्रैंक तो वैसे तो अभी नॉर्मल प्ले है, ये तो नॉर्मल आपको मिलेगी ही, इसके अंदर कोई ज़्यादा प्ले नहीं है, ये तो नॉर्मल है ना के बराबर ही, ठीक है। तो अभी 17,000 बाइक सिर्फ चली है, कोई ज़्यादा नहीं। तो चलिए इसको हम साइड में कर लेते हैं और इसको हम फिलहाल कपड़े से ढक देते हैं। दोस्तों जब भी आप किसी बाइक के पिस्टन रिंग को ओपन करें तो आपने यहाँ पर कपड़े से इसको ढक देना है ताकि इसके अंदर धूल मिट्टी ना जाए। तो चलिए अब हम इसके हेड को ओपन करके देखते हैं इसके अंदर कुछ बदलाव किया है या नहीं, वाल्व सेम है या कुछ फ़र्क है, और जो इसका पिस्टन है ये हम इसमें कौन सा डालने वाले हैं स्पेशल या फिर कोई दूसरा, तो मैं आपको इसमें स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा। तो वीडियो में बने रहना दोस्तों। जिन भाइयों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, शेयर नहीं किया है, सो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना। चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर देना। साथ ही दोस्तों जिन भाइयों ने अभी तक हमारे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम को फॉलो नहीं किया है सो प्लीज़ कर लेना, उसका लिंक भी मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो चलिए हम आगे की कार्रवाई जारी करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों इसके हेड को हमने यहाँ से उतार लिया है और यहाँ पर जो इसमें ये पत्ती लगी होती है और ये पेंच लगा होता है, इसको आपने यहाँ पर निकाल लेना है। और यहाँ पर इसके बाद जो इसके रॉकर आर्म है, यहाँ पर देखिए इसकी पिन आपने इसमें डाल देनी है, ठीक है। यहाँ पर रॉकर वही है, देख सकते हैं भाई, इनमें कोई दिक्कत नहीं है। इसको आप इसी साइड में रख दें और इसके राइट वाले को राइट साइड में रख दें ऐसे, ठीक है। ये इसका देखिए राइट साइड वाला हो गया इनटेक वाला, और ये इसका एग्जॉस्ट वाला, क्योंकि हमारी केम उसी हिसाब से चलेगी और यहाँ पर उसी हिसाब से यहाँ पर जो है निशान पड़ जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर केम हमारे बिल्कुल ओके है। बैरिंग वगैरह चेक कर लेते हैं भाई, बैरिंग भी बिल्कुल ओके है। तो यहाँ पर ऑयल लगा हुआ है, बाइक कोई सूखी नहीं चली हुई है, ठीक है, आप देख सकते हैं। तो ये इसका हेड हो गया। आपने यहाँ पर अब इसके नीचे कुछ रख लेना है जिससे हम इसके हेड को ओपन करेंगे। तो चलिए मैं फ़िलहाल कपड़ा ही रख लेता हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो आप गोटी वगैरह भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर इसको आप रखेंगे ऐसे, हीट करेंगे, पहले झटके में ये इसकी कटोरी ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पर देखिए ये इसके लॉक वगैरह हैं और इसका दूसरी साइड का इसको भी हम ऐसे ही ओपन करेंगे। यहाँ पर भी हल्की सी हीट की और ये इसके दूसरे स्प्रिंग निकल गए। इसके स्प्रिंग वगैरह सब सेम होते हैं, इसमें कोई बदलाव नहीं। कभी आप सोचें कि इसमें बदलाव है तो हम वाल को चेक कर लेते हैं। वाल के अंदर कोई प्ले वगैरह नहीं है, तो कस्टमर इसका बजट के अनुसार काम कराना चाहता है। इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ पिस्टन की ही साउंड है, ठीक है। तो यहाँ पर ये वाल्व हमारा ओके है। इनटेक को भी हम चेक कर लेते हैं भाई, इनटेक भी ओके है। देखिए इसके अंदर भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं वाल तो वैसे जल्दी ख़राब भी नहीं होते, लोकल जो वाल होते हैं उनमें ही प्रॉब्लम आएगी। तो वाल तो हमारे ओके है भाई। ये तो हम इसमें यही डालेंगे। तो यहाँ पर बाकी इसका ठीक है। प्लग को भी हम चेक कर लेते हैं कि प्लग में कोई यहाँ पर दिक्कत वगैरह तो नहीं है। तो प्लग को आपने एक बार ज़रूर खोल के देख लेना है, कई बार चूड़ी वगैरह ख़राब हो जाती है तो लगे हाथ दिख जाती है, आप इसका बुश वगैरह लगवा सकते हैं। और यहाँ पर जो टीवीएस की बाइक है इनके अंदर आपको लंबी चूड़ी का प्लग देखने को मिलेगा। यहाँ पर देखिए
प्लग की कंडीशन देख सकते हैं भाई। यहाँ पर शायद बाइक जो है माइलेज भी कम दे रही है, तो चलिए अब तो मेरे हाथ का काम है, इसकी माइलेज तो मैं ही सेट करूँगा भाई। तो चलिए ये हमने यहाँ पर रख दिया। वाल्व देख सकते हैं, वाल्व इसके यही है जो हम अपनी दूसरी बाइक में डालते हैं, ठीक है। मैं आपको चेक भी करा दूँगा। तो चलिए पहले मैं इसके पिस्टन को चेक कर लेता हूँ, इसके अंदर कौन से वाला पिस्टन है। यहाँ पर ये इसका पिस्टन है, ठीक है। देखता हूँ मैं इसके अंदर कौन से वाला पिस्टन है, स्टार सिटी 110 वाला है या फिर सेंट्रा वाला, जो भी होगा मैं आपको दिखाऊंगा। इससे पहले जब हम यहाँ पर बोर कराएं, आपने इस सेंसर को यहाँ से ओपन कर लेना है वो। और दोस्तों बोर जब भी किसी बाइक के अंदर आप कराएं नए पिस्टन डलवाते वक्त, उसके अंदर आपको क्रॉस बोर ही करवाना है, ठीक है। क्रॉस बोर जो है बहुत ज़्यादा बेस्ट चलता है। और यहाँ पर जो बाइक हमारी अभी 17,000 किलोमीटर ही चली है, मैं चाहता हूँ इसके अंदर जब अगला काम हो वो 1 लाख चलने के बाद ही हो, ठीक है। जब ये 1 लाख चल जाएगी तो अपने ऊपर विश्वास होना चाहिए। तो दोस्तों मैं तो विश्वास से ही काम करता हूँ, अपने भरोसे से। तो चलिए देखते हैं इसके अंदर कौन से वाला पिस्टन आएगा। यहाँ पर एक हमारे पास सेंट्रा का पिस्टन है 25 नंबर 0.10 आप देख सकते हैं, और दूसरा जो है जुपिटर का, ठीक है। तो देखते हैं इसके अंदर कौन से वाला होगा। मैं पहले इसको ही ओपन कर लेता हूँ। पिस्टन यहाँ से कुछ बड़ा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। और ऊपर से जो है ये छोटा है, ठीक है। तो इसका मतलब इसके अंदर ये वाला पिस्टन नहीं आएगा, सेंट्रा वाला, ठीक है। अब हम इसके अंदर डालेंगे भाई जुपिटर वाला, जो स्टार सिटी 110 वाला होता है, ठीक है। तो ये वाला देखता हूँ मैं। तो ये पिस्टन है इसके अंदर भाई गोट्स का, आप देख सकते हैं, ठीक है। ये पिस्टन हमने इसके अंदर डालना है। देखता हूँ भाई मैं, सेम है कुछ बदलाव है। तो यहाँ से थोड़ा बहुत इसमें बदलाव किया गया है, ठीक है। लंबाई है, छोटा है तभी तो जल्दी साउंड करता है, बड़ा है ये साउंड नहीं करेगा, ठीक है। 25 नंबर का। तो यहाँ पर ऊपर से ये सेम है भाई, देख सकते हैं, ठीक है। ये पिस्टन हमने इसके अंदर बोर कराना है। तो यहाँ भी हम चेक कर लेते हैं एक बार भाई। तो यहाँ पर ये बिल्कुल फिट आएगा, ठीक है। तो चलिए पहले मैं अब खराद वाले के पास इसके पिस्टन को बोर कराना दे देता हूँ। दोस्तों इसके अंदर आप क्रॉस बोर ही कराएं तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा, ठीक है। यहाँ पर तो यहाँ पर इसके अंदर ये बिल्कुल परफेक्ट इसके अंदर पिस्टन आएगा। ये तो मैं आपको फिटिंग करने के बाद ही बताऊंगा इसका कैसा रिजल्ट रहेगा, ठीक है। वैसे मुझे पता है कि इसका रिजल्ट बेस्ट ही रहेगा। तो ये पिस्टन यहाँ से काफ़ी चौड़ा है, आप देख सकते हैं इसके मुकाबले। तो ये जल्दी से साउंड नहीं करेगा और इसका रिजल्ट भी ज़्यादा मिलेगा। तो चलिए हम पहले इसको बोर कराते हैं और उसके बाद आपको आगे का प्रोसेस दिखाते हैं। वीडियो में बने रहना, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है और नॉलेजफुल वाला भी। सो प्लीज़ जिन भाइयों ने अभी तक लाइक नहीं किया है सो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर देना। साथ में दोस्तों इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज को भी फॉलो कर लेना। तो गाइस ये हमारा हेड है, इसके बाल मैं थोड़े थोड़े ग्राइंड कर लूँगा, ठीक है, अपने आप करूँगा। इसके लिए हमारे पास एक अमेरिकी डब्बी होनी चाहिए, वैक्सपोल की है, कोर्स मोटे वाली है, फाइन पतले वाली है। और ये हमारे पास एक टूल है जिसके लिए हमें इन वाल को यहाँ से पकड़ना होता है। तो इनको हम इसके द्वारा ग्राइंड कर लेंगे। तो पहले मैं यहाँ से जो हूँ ग्राइंडर के द्वारा थोड़ा साफ़ कर लेता हूँ। तो गाइस हमने यहाँ पर जो है इसके हेड को कंप्लीट कर लिया है, आप देख सकते हैं। और जो इसके वाल्व थे ये मैंने ग्राइंड कर लिए हैं, देख सकते हैं आप यहाँ पर ये फिनिशिंग देख सकते हैं, ठीक है। तो वाल्व वही हैं हमारे जो उषा कंपनी के इसमें थे, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो ये हमने इसमें वापस डालने हैं। यहाँ पर सबसे पहले आप इसके अंदर ये वाशर रख लेंगे, ठीक है, जो ये कटोरी वाली होती है। इसको रखने के बाद आपने यहाँ पर जो है वाल्व सील डाल देनी है, जिसकी प्राइस लिस्ट है 80 रुपीज़, ठीक है। तो वाल्व सील वगैरह आप ओरिजिनल ही डालें तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। तो मैं इनको इसमें डाल लेता हूँ। आपने थोड़ा ऑयल लगाया और इसको इसमें डाल दिया। यहाँ पर कुछ ही सेकंड का काम होता है, ज़्यादा नहीं कि ज़्यादा लंबा चौड़ा इसमें काम हो। तो ये हमारा इनटेक वाल्व तो यहाँ पर इसके नीचे हम एक गोटी रख लेंगे, ठीक है। मैं बिना पुलर के आपको इसको फिट करके दिखाऊंगा।
2 स्प्रिंग होते हैं, आप इनको किसी भी साइड में रख सकते हैं, कैसे भी पलट के, ठीक है। ये सेम होते हैं। यहाँ पर जो कटर होती है, ये जो कट वाले होते हैं, ये पतला सिरा आपने इसके नीचे कर देना है, ठीक है। और यहाँ पर ऐसे दबाएंगे तो हमारी कटर यहाँ पर ये लॉक हो जाएंगी। तो इसके बाद जो इनटेक वाला वाल्व है, इसको भी हम जो है इसी तरीके से फिट कर लेते हैं। तो ये कुछ ही सेकंड का काम होता है। तो दोस्तों हमने इसके जो है दोनों वाल्व को फिट कर लिया है। और दोस्तों जो इसकी वाल्व है, हमने इनको पुराने ही फिट किया है, क्योंकि यहाँ पर कस्टमर का इतना बजट नहीं है कि वो इसके अंदर नए वाल्व डलवा सके। और वैसे भी ये जो है ज़्यादा बाइक नहीं चली है कि जिससे इसके वाल्व ख़राब हो जाए। तो इसके बाद दोस्तों आपने इसमें केम डालकर इसके रोकर को इसमें डाल के इसको फिट कर देना है, और बाद में इसके जो है टैपिट को एडजस्ट कर लेना है। तो गाइस अब बात करते हैं इसके पिस्टन की। इसके अंदर हमने रिंग किस तरीके से इंस्टॉल करने हैं। तो यहाँ पर ये हमारा जो है जुपिटर का 25 नंबर का पिस्टन है। ये हमारा पिस्टन है। इसके अंदर हमने जो है क्रॉस बोर करवा लिया है। आप देख सकते हैं क्रॉस बोर बहुत बेस्ट होता है। और यहाँ पर देखिए ये कितना टाइट है, ठीक है। यहाँ पर ये बिल्कुल टाइट इसके अंदर जाना चाहिए। तो यहाँ पर ये हो गया। तो यहाँ पर देखिए ये इसके रिंग है। रिंग मैंने यहाँ से थोड़े ओपन किए हैं, ठीक है। तो इनको मैं साइड में कर देता हूँ। यहाँ पर ये 25 नंबर आप रिंग देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए GTV, ठीक है। तो सबसे पहले आपने क्या चेक करना है, यहाँ पर ये इसका अंदर का गैप चेक करना है, ठीक है। यहाँ पर देखिए जैसे ही मैं इसको इसमें डालता हूँ, आपको इसके अंदर सेविंग ब्लेड से भी कम गैप देखने को मिलेगा, देखिए, ठीक है। जितना कम इसके अंदर गैप होगा उतनी ज़्यादा रिंगों की लाइफ होगी। ये दोनों सेम हो गए। और उसके अंदर आपको एक सेविंग ब्लेड से भी बहुत कम गैप देखने को मिलना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए, ये देखिए आपको इसके अंदर जो है एक सेविंग ब्लेड के कट से भी बहुत कम आपको इसके अंदर गैप देखने को मिल रहा होगा। तो यहाँ पर अगर आपको कट दिखाई दे रहा है तो अच्छी बात है, नहीं है तो मैं आपको दिखा दूँ। यहाँ पर देखिए, ठीक है, यहाँ पर, ठीक है। तो इससे जो है इसका रिजल्ट बहुत बेस्ट होगा। रिंग जो है बहुत अच्छे यहाँ पर कंप्रेशन बनाएंगे और पिस्टन की साउंड लंबे समय तक नहीं आएगी। तो चलिए अब मैं इसके अंदर किस तरीके से इंस्टॉल करूँगा रिंग, ये मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो पहले दोस्तों मैंने 2 दिन पहले ही इसके ऊपर ये वीडियो बना दिया है किस तरीके से हम पिस्टन के अंदर ये रिंग इंस्टॉल करते हैं। तो आप उस वीडियो को देख लेना, वो 2 दिन पहले का वीडियो है, उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर अगर मैं आपको इसमें रिंग डाल के दिखाऊंगा तो ऐसे में वीडियो जो है बहुत लंबा हो जाएगा। तो चलिए अब मैं आपको इसकी बाकी फिटिंग की जानकारी देता हूँ। तो गाइस यहाँ पर हमने जो है इसके पिस्टन के अंदर रिंग इंस्टॉल कर लिया है और जो इसका हेड है इसको भी हमने फिट कर लिया है। इसके बाद हम आपको ये दिखाएंगे किस तरीके से हमने इनकी फिटिंग करनी है। दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ इस वीडियो को दिल से लाइक कर देना, शेयर कर देना। चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर देना। तो चलिए हम आगे की फिटिंग आपको दिखाते हैं। दोस्तों यहाँ पर इस बाइक में जब हम टाइमिंग करेंगे तो अपने क्रैंक को बिल्कुल टॉप पोजीशन पर कर लेना है, जिससे यहाँ पर जो है आपको टी देखने में आसानी हो जाए, क्योंकि हम यहाँ पर साइड से इसको ओपन नहीं करेंगे। तो इसके बाद आपने यहाँ पर डबल पिन और पैकिंग को फिट कर लेना है। दोस्तों जब भी आप ब्लॉक किट की फिटिंग करें तो यहाँ पर पिस्टन को आपने पहले इसमें इस तरीके से डाल लेना है और पिस्टन पिन को बाहर निकाल लेना है। अब इसके बाद आपने यहाँ पर जो है पिस्टन को यहाँ पर इसमें डाल के इसकी क्रैंक को बिल्कुल पोजीशन में करके यहाँ पर इसकी पिन को डाल देना है। यहाँ पर ये कुछ ही सेकंड का काम होगा और यहाँ पर इसके बाद आपने जो है कपड़ा रख के यहाँ पर इसके लॉक को लगा देना है। तो यहाँ पर ये कुछ ही सेकंड के अंदर हमने जो है इसकी ब्लॉक किट को यहाँ पर फिट कर दिया। अब इसके बाद आपने इसके 2 बोल्ट लगा देने हैं और यहाँ पर थोड़ा पेंचकस की मदद से आपने इसकी टाइमिंग चैन को पकड़ के इसमें 4-5 बार किक लगा देनी है। तो अब इसके बाद चलिए जल्दी से पहले हम इसके हेड को भी फिट कर लेते हैं। सो गाइस अब हमारी इतनी कंप्लीट फिटिंग हो गई है। इसके बाद हम आपको इसकी टाइमिंग गरारी को डाल के इसमें ये टाइमिंग किस तरीके से करते हैं ये आपको दिखाऊंगा। आपने टाइमिंग गरारी को पहले ही सीधा पकड़ लेना है, जो डॉट है वो हमारा ऊपर की तरफ पहले ही आ जाएगा। अब इसके बाद आपने यहाँ पर टाइमिंग चैन इसके ऊपर चढ़ा के यहाँ पर इसको फिट कर देना है। अगर आपका टाइमिंग एक पॉइंट आगे या पीछे हो जाता है तो आप इन पेचेस के द्वारा इसको अप या डाउन कर सकते हैं। तो ये हमारा जो है बिल्कुल एक्यूरेट इसका टाइमिंग हो गया। अब यहाँ पर देखिए जो ऊपर हेड में कट लगा है और ये जो डॉट लगा है ये बिल्कुल इसके सामने आ गया। और यहाँ पर मैं आपको दिखा दूं, जो यहाँ पर ये नीचे टाइमिंग वाला होल है यहाँ पर आप ये टी मार्क देख सकते हैं। तो ये हमारा जो है कुछ ही सेकंड के अंदर इसका टाइमिंग हमने परफेक्ट कर दिया। तो इस तरीके से आप इसकी टाइमिंग को कर सकते हैं। तो अब इसके बाद आपने इसकी
यहाँ पर पिन को डाल देना है और दोनों बोल्ट को विद पत्ती के साथ लगा देना है। और इसके बाद टेंशनर को लगाकर आपने यहाँ पर जो है इसकी टेंशनर को छोड़ के इसके अंदर की लगा के देखनी है। तो यहाँ पर देखिए ये हमारी इतनी फिटिंग हो चुकी है। इसके बाद आपने इसकी प्लेट को लगा देना है और जो इसके बाकी कपलर्स वगैरह हैं इनको आपने लगा देना है, इंजेक्टर का, मैप सेंसर का, और जो इसके सोलेनॉइड में लगा है इसको भी, और जो एक्चुएटर का में लगा है उसको भी। तो बाकी इसके अंदर फिटिंग करके इसकी फ्यूल टैंक को हम लगाकर इसको अब हम स्टार्ट देखते हैं करके कैसी इसकी साउंड बनेगी कैसी नहीं। तो गाइस ये थी हमारे पास TVS रेडॉन BS6 जिसके अंदर आज हमने पिस्टन रिंग इंस्टॉल करके आपको दिखा दिए हैं। तो यहाँ पर दोस्तों अगर आपके पास कोई भी BS6 बाइक आ जाती है TVS की, तो आप इस तरीके से उसकी ओपनिंग करके उसके अंदर पिस्टन रिंग डाल सकते हैं। तो याद रखिए इसके अंदर जो है जुपिटर वाला पिस्टन हमने डाला है। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस वीडियो को दिल से लाइक कर देना, शेयर कर देना। चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर देना। और जिन भाइयों ने अभी तक दोस्तों हमारे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम को फॉलो नहीं किया है सो प्लीज़ कर लेना, उसका लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो चलिए दोस्तों वीडियो देखने के लिए आप सबका दिल से धन्यवाद। आप सबका दिन शुभ रहे। जय हिंद, वंदे मातरम।